हेलो दोस्तों, गाड़ी मारुति सुजुकी बलेनो जो कि 2016 का मॉडल है और ये गाड़ी 1,86,000 किलोमीटर चल चुकी है पेट्रोल पर। और इस गाड़ी में अब पिकअप का इशू आ रहा है जो कि इसकी क्लच प्लेट डाउन हो गई है। साथ ही साथ इसका सस्पेंशन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो अब इसका क्लच कंप्लीट चेंज होगा और साथ ही साथ सस्पेंशन भी चेंज होगा। और इस गाड़ी में मिस फायर का भी इशू आ रहा है जो कि इसकी कोयल्स ख़राब है और साथ ही साथ इसके प्लग्स भी चेंज होंगे। थैंक यू।